यहाँ पर पान की खेती की जा रही है। आप देख सकते हैं किस तरीके से पान की कटिंग को लगाया जाता है। इस तरीके से इसमें घास बिछाई जाती है जिससे की बनी, उस तरीके से ये स्ट्रक्चर तैयार किया जाता है। फिर पान जैसे बड़ा हो जाता है उस तरीके ये बांसों पे चढ़ा दिया जाता है इसको। वहाँ चले आए अंदर कुछ नहीं मिला। देख जाना हो तो गाड़ी मिल जाएगी।